See, I'll start with again, I'll start. So we are going to perform today's experiment on new platform. The name of the platform is Tinkercad. So you have to visit on this URL, that is tinkercad.com. So after visiting on this tinkercad.com, when you are visiting for the first time, you click on join now and register yourself, register your email ID or whatever the information they are asking for. And after that, once you have registered, after that, you can sign in. Now, you can sign in with your email or something or username. I'll directly go with sign in with Google. Right now, my college email ID is active. So it will directly log in with my college email ID. So in that, you have 3D designs, you have circuits, you have code block, you can see on the left side. So you click on circuits. After clicking on circuits, go on new, create new circuits. After going on create new circuits, so this kind of thing will appear. So before going on this, let me know how many of you know about breadboard. Me, sir. ब्रेडबोर्ड के बारे में कितने लोगों ने सुना है? प्रबोध इज दानिश मींस आई गेस यू हैव हर्ड अबाउट ब्रेडबोर्ड एंड यू माइट हैव परफॉर्म एक्सपेरिमेंट आल्सो ऑन ब्रेडबोर्ड यस यस सर यस सर ओके फाइन. So what we are going to do is, right now I will take a breadboard. So here you have the search item. So I'll take breadboard. So this is small breadboard, then normal breadboard mini. So I'll take this breadboard, drag and drop. Then click over here and click over here. So we got this in this way. So this is the breadboard. Now you can see over here, this is positive return. Are you able to see this positive? Yes, sir. Yes, sir. Negative, positive. So yes, sir. This positive will be considered as VCC and negative will be considered as ground. Either you can consider this part or this part. Before going on our actual experiment, what we are going to do, I am going to just show you how to glow LED on this platform so that you will get a basic idea about this platform. Any one of you have performed any experiment on this platform before? Tinkercad. Tinkercad no, pe maine perform kiya hai kya? Nahi kiya hua hai. एक्चुअली कैसा है, आपके बहुत सारे प्लेटफॉर्म है. आपका एक VHDL करके आता है, Xilinx सॉफ्टवेयर है. यू कैन वी कैन परफॉर्म ऑल एक्सपेरिमेंट ऑन दैट. बट ये मॉडलिंग स्टाइल बोलते हैं इसको, कि आप कंपोनेंट्स ले रहे हो, आप बकायदा उसको रन कर रहे हो, इनपुट चेंज कर रहे हो, आउटपुट देख रहे हो. तो ये सब जो होता है, जो कि मतलब जो आप हार्डवेयर नहीं है तब भी आप, इट इज ऑलमोस्ट सिमिलर टू दैट हार्डवेयर ओनली, ठीक है, बट इट्स वर्चुअल. और वही VHDL में अगर हम लोग करेंगे Xilinx सॉफ्टवेयर को यूज करके या कोई भी दूसरा सॉफ्टवेयर को यूज करके, तो उसमें होगा क्या कि उसमें हमें कोड लिखना पड़ेगा और कोड लिख के फिर हम लोग खाली आउटपुट वेवफॉर्म के टर्म्स में चेक करेंगे, तो उसका फिर आपको उतना समझ में नहीं आएगा. वो एक अल्टरनेटिव है, बट दिस इज समथिंग यू कैन से पैरेलल ऑफ हार्डवेयर. इसके बाद अगर आप हार्डवेयर पे भी करोगे ना, तो आपको जल्दी समझ में आ जाएगा कि क्या है ये, ठीक है. तो ये ब्रेडबोर्ड लिया, मैं आपको एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट एलईडी का करके दिखाता हूं.
this is LED. आ गया अभी एलईडी को हम बैटरी देंगे. ठीक है अभी देखो एक चीज याद रखना हमेशा, ये जो ऊपर की लाइन होती है ये आपस में ऐसे कनेक्टेड होती है, मीन्स व्हाट, हॉरिजॉन्टली आपस में कनेक्टेड रहती है. मतलब मुझे अगर दो कंपोनेंट को कनेक्ट करना होगा तो एक कंपोनेंट को अगर मैंने इसमें इंसर्ट किया है तो दूसरे कंपोनेंट को अगर मैं साइड में इंसर्ट करूंगा तो आपस में कनेक्टेड हो जाएंगे. इन द सेम वे दिस लाइन ऑल्सो आर इंटरनली कनेक्टेड हॉरिजॉन्टली विद ईच अदर, बट दीज लाइन्स आर वर्टिकली कनेक्टेड. नाउ दिस इज पॉजिटिव ऑफ बैटरी, when we have drawn the positive line, it was drawn with the red color. When we have drawn with the negative line, it is drawn with, will give this different color, black. जैसे ही आप उसको ड्रैग करके ड्रॉप करते हो ना तभी वो ये वाला ब्लॉक आ जाता है. ठीक है अभी this is anode of LED. This is cathode of LED. So anode of LED means it has to be connected this is negative. कनेक्शंस हो गए. बीच में एक रजिस्टर कनेक्ट करते थे तो अच्छा रहता था, विदाउट रजिस्टर करके देखते क्या होता है. इसको मैं ब्लैक से कर देता हूं. स्टार्ट सिमुलेशन किया. वो उसको एक रजिस्टर कनेक्ट करेंगे ताकि 9 वोल्ट ज्यादा है, इसको 1.5 वोल्ट ही चाहिए होता है. हम लोग बीच में एक रजिस्टर कनेक्ट कर देते हैं. को थोड़ा सा हम लोग क्या करेंगे, आपको आर प्रेस करना है तो रोटेट हो जाता है. ये आर प्रेस किया तो रोटेट हो जाएगा. ये कैथोड पे कनेक्ट किया है.
अभी हम लोग इसको देखते करके, अभी देखो पहले एलईडी जो ग्लो हो रहा था ना उसको वहां पे स्टार करके आ रहा था, मतलब स्टार मतलब जल गया ऐसा। अभी एक रजिस्टर कनेक्ट कर दिया तो बराबर आ रहा है, ठीक है, ग्लो हो रहा है, स्टॉप, ग्लो हो रहा है, स्टॉप। अभी किया क्या है मैंने बताता हूँ मैं आपको। बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल जो है वो मैंने ये जो पॉजिटिव लाइन है उसमें जाके इंसर्ट की है। ये मैं कहीं पे भी इंसर्ट कर सकता हूँ इस लाइन में, यहाँ से लेके इस लाइन में कहीं तक भी इंसर्ट कर सकता हूँ मैं, ठीक है। वैसे ही नेगेटिव जो है कैथोड वो बैटरी का लिया है और नेगेटिव टर्मिनल में इंसर्ट किया है, अभी क्या करना है। एलईडी लिया, एलईडी इज लाइट इमिटिंग डायोड, उसको जब वोल्टेज मिलता है तो लाइट इमिट करता है। ये एनोड है, ये कैथोड है, कैथोड पे एक ये कनेक्ट किया है रजिस्टर। क्यों रजिस्टर कनेक्ट किया हुआ है? ताकि एक्सेस वोल्टेज हम लोग सप्लाई दे रहे हैं तो वो लिमिट करेगा करंट को। अभी ये कैसे कनेक्ट किया, मैंने बताया था कि ये जो अंदर वाले ये आपस में ऐसे कनेक्टेड है, वर्टिकली कनेक्टेड है, वर्टिकली। तो मैं इसके एक टर्मिनल को, किसके रजिस्टर के एक टर्मिनल को इधर कनेक्ट करूं या इधर कनेक्ट करूं, एक ही बात है। दूसरे टर्मिनल को मैंने अलग कनेक्ट किया हुआ है क्योंकि इसका ये टर्मिनल और इसका ये टर्मिनल अलग है। मतलब मैंने अगर इस टर्मिनल में कनेक्ट किया इसके एक टर्मिनल को और इस पॉइंट पे कनेक्ट किया हुआ इस टर्मिनल को, दोनों जो रजिस्टर के दोनों टर्मिनल है वो अलग अलग कनेक्टेड है। अभी मुझे क्या करना है, इस टर्मिनल को नेगेटिव के साथ कनेक्ट करना है। क्यों? क्योंकि ये कैथोड है तो कैथोड जो है वो बाय डिफॉल्ट नेगेटिव को जाएगा। तो क्या करना पड़ेगा, ये नेगेटिव वाला वायर जो है ये इसको कनेक्ट होना चाहिए। तो ये आपस में ऐसे कनेक्टेड है इसलिए इस लाइन में मैं कहीं पे भी इस वायर को इंसर्ट कर दूंगा तो ये रजिस्टर को कनेक्ट हो जाएंगे। रजिस्टर कनेक्ट हो गए मतलब बाय डिफॉल्ट रजिस्टर यहाँ कनेक्टेड है, यहाँ कनेक्टेड है मतलब बाय डिफॉल्ट कैथोड के साथ कनेक्टेड है। इधर जब मैंने कनेक्शन किए तो ये आपस में ऐसे कनेक्टेड है इसीलिए इन दोनों वायर को कनेक्ट करना था मुझे, इसीलिए साइड बाई साइड कनेक्ट किए। बट यहाँ पे दो कंपोनेंट कनेक्ट करने के लिए ऊपर नीचे ऐसे कनेक्ट करना पड़ेगा, यहाँ पे साइड बाय साइड कनेक्ट करना पड़ता है। बाद में एलईडी का दूसरा टर्मिनल जो है एनोड टर्मिनल है। एनोड टर्मिनल के लिए क्या किया हम लोगों ने, तो यहाँ से एक वायर लिया सेम लाइन के अंदर से और उसको फिर मैंने पॉजिटिव टर्मिनल में इंसर्ट कर दिया मैंने। तो सिंपल कनेक्शन है, इसको स्टार्ट करेंगे सिमुलेशन तो ये ग्लो हो गया, स्टॉप किया तो सिंपल सा है ये कनेक्शन। आप लोग इसको परफॉर्म कर सकते हो क्या? हाँ सर। ठीक है, अभी मैं क्या करता हूँ, इसको स्टॉप सिमुलेशन करता हूँ, इसका मैं रिकॉर्डिंग भी कर रहा हूँ, सो आई विल शेयर यू दैट लिंक आल्सो। अभी हम लोग 1 bit एडर करते हैं।
बाइनरी एडर पढ़ा था ना हम लोगों ने, तो मैं रन करता हूँ फिर बताता हूँ क्या किया है। ये 0100 मतलब मैंने 2+2 किया है तो 4 आ रहा है 0100, और ये पहला वाला एलईडी जो है वो कैरी है। सेवन फोर टू एट थ्री इज द नेम ऑफ आईसी विच इज यूज फॉर 7483 इज द नेम ऑफ आईसी यूज फॉर बाइनरी एडर। Now, this is the IC. Should I implement it directly? I'll take a new platform and there I will implement it. So, what is the process? First of all, we have to take the breadboard. Then we will take a power supply. Then this is S3, S2, S1, S0, and this is carry. So 5 LEDs I will take. One, two. आप एलईडी के कलर भी चेंज कर सकते हो, मैंने नहीं चेंज किया है। देखो जैसे मैं इसको ड्रॉप कर रहा हूँ ना, यहाँ पे दिखा रहा है तो ये सारे कलर्स है, बट फिलहाल मैं इसको वैसे का वैसे ही रख रहा हूँ। आप लोग का जब मैंने असाइनमेंट चेक किया, आई फाउंड वन थिंग कि फ्यू स्टूडेंट्स, व्हाट आई ऑब्जर्व, आई मे बी रॉन्ग ऑल्सो, कि फ्यू स्टूडेंट्स आर डूइंग इट एंड अदर्स आर कॉपिंग। How I got to know? By default, if initial value is 000, is its XOR conversion is something, something, something. So one student has kept it 0000, all have kept in that way. Yeah, someone has kept it 0011, all have kept in that way. At least some of you might change the reading, no? If you have performed it, definitely your reading will be changed. But if you simply ask your friend to give me that reading, or if you have passed that reading on your some unofficial group and from there you have just uploaded it, so I don't know, but that is useless. If you don't know, that doesn't make the sense, because at the end of the semester you are going to have the oral exam, and simply by asking two or three questions I will get to know whether you have done it yourself or how you have done. So maybe time limit is not an issue, you can take 1 or 2 days more, but try to implement it yourself. Give some random values and see the output and upload that. If you want, really, if you want to do that from your side. Otherwise, the way you are going, it's okay, not an issue.
then we will connect registers. Sir, are we also supposed to do the same practical? Yeah. Okay. This one, na? Haan, sir. This one you have to, means right now, means when? Right now or afterwards? Afterwards. Afterwards you have to perform it, na? Okay. For reference, I will give you the video recording of this. This time I am going to upload it in Google Classroom, not on your WhatsApp. Okay, sir. Okay. Thank you. Not by today or tomorrow. I'll give you 1 week day, 1 week time. I have to take this 7483 IC also. Why? Because 7483, when I make the connection of this with 7483, then and then it is going to give you the output. See, yahan pe kya kiya hua hai? इसको ग्राउंड किया हुआ है, ठीक है? तो ये कैथोड पे लगा हुआ है, इसलिए इसको ग्राउंड किया हुआ है। तो हम लोग क्या करेंगे, पहले इसको ग्राउंड कर देते हैं। यहाँ पे क्या किया, ये नेगेटिव लिया हुआ है और ये पॉजिटिव लिया हुआ है इसका, ठीक है? तो हम भी वैसे ही करेंगे। ये भी ध्यान रखना, ठीक है? पावर सप्लाई है, पावर सप्लाई मींस डीसी पावर सप्लाई, यू माइट हैव सीन इन बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स लैब और इन ईडीसी लैब व्हाइल परफॉर्मिंग द प्रैक्टिकल ऑफ बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स। ये क्या नेगेटिव है, सो नेगेटिव पॉजिटिव, सॉरी this was downside was negative na, downside was negative, negative. So in this way, these all lines are connected together. I'll change the color of this. Thank you.
पॉजिटिव को गया, ये पॉजिटिव चाहे तो हम लोग it seems to be complicated but it is not complicated at all. That's why initially I started with a very small experiment of blinking of LED. Now what we are performing is we are performing for 7483 means binary adder. Now what we have to do is this is power. Power means see आप जिस जिस के पिन के पे लेके आओगे ना वहां बताएगा वो क्या है वो, तो ये पावर है. पावर है मतलब बीसीसी का पॉजिटिव, बाद में इधर कहीं ग्राउंड होगा. ग्राउंड क्या करना है, ग्राउंड अभी इनपुट, इनपुट बाद में देंगे हम लोग सारे. आउटपुट बिट, आउटपुट बिट टू, आउटपुट आउटपुट वाले बिट देखते हैं हम लोग और कैरी आउट देख लेंगे. कैरी आउट ये, और ये हम लोगों ने कैरी आउट के लिए रखा हुआ है. दिस इज कैरी आउट. Initially there is no carry generated, this is carry in. So ground, carry in ko ground kiya. Why ki, why? Because koi bhi generate nahi ho raha carry initially. Abhi output wale ye output bit 1 is 0, to kya karenge, output bit 0 yahan se lena hai, yahan se lena hai. एक्चुअली ये जो लाइन है रेड है ग्रीन है पता नहीं, ग्रीन आ रही है. आउट बिट 0, ठीक है, ये ग्रीन है, इसको हम लोग रेड वाले को इसको रेड कर लेते हैं, रेड कर लेंगे, ठीक है. ये जो बाकी जो आउटपुट वाले हैं वो ग्रीन रहने देते हैं हम लोग, ठीक है. ये क्या है, कैरी, कैरी को क्या करने का, कैरी को भी ग्रीन रहने दो, आउटपुट है ना. ये आउटपुट 0 जो था, आउटपुट 0 उसको मैंने फर्स्ट एलईडी से कनेक्ट किया है. अभी आउटपुट 1 कहाँ पे है, अभी
आउटपुट बिट वन हो गया, तो यहाँ पे आउटपुट बिट आ गए सारे, जहां जहां जो आउटपुट बिट था। अभी देखो मैं क्या बता रहा हूं आप लोगों को, ध्यान से सुनो। कौन है यार ये? क्या होता है हमारा जो ए नॉट A1, A2, A3, क्या ये B3, B1, B0, ये हमारे इनपुट हो गए। क्या ये? These are our inputs. Yes, now. इनको सपोज मैंने A3, A2, A1, A0, 0, 0, 1, 0, B3, B2, B0 क्या रखा? 0, 0, 1, 0 रखा। तो ये बिट बिट जो है चारों बिट A3, A2, A1, A0 और ये जो है ये सब इसको जाएंगे और उसके बाद सम होगा और आउटपुट क्या आएगा? 0 प्लस 0 0, 1 प्लस 1 0, 1 कैरी आएगा तो यहाँ 1 आ जाएगा और ये 0। तो ये क्या रहने वाला है हमारा? S3, ये रहेगा S2, ये रहेगा S1 और ये रहेगा S0। ठीक है, सो कहाँ पे है वो? तो यहाँ पे है। तो ये हमारा S3 है, कौन सा वाला? ये एलईडी S2 है, S1 है, S0 है, ये क्या है हमारा? C out है, C out। तो इस केस में कैरी क्या जनरेट, फाइनल कैरी कुछ जनरेट हो रहा है क्या? फाइनल कैरी कुछ भी जनरेट नहीं हो रहा है, तो ये C out हमारा जीरो हो जाएगा। ठीक है, तो अभी हम करेंगे क्या, हमें क्या करना है? तो अभी आप देखो यहाँ पे आउटपुट बिट है, ये तो कनेक्ट कर दिया, ये इनपुट बिट, इनपुट वन बी, इनपुट वन बी मतलब क्या हो गया? बी वन। इनपुट वन ए मतलब ए वन, ये आउटपुट बिट हो गया। ये इनपुट ए जीरो ए मतलब ये दिख रहा है क्या? आर यू गेटिंग व्हाट आई एम सेइंग? हेलो, यस सर, ऑल आर यॉर्निंग आई गेस। लिटरली आ रहा है कुछ समझ में? दानिश? हाँ सर आ रहा है सर, थोड़ा थोड़ा, धीरे धीरे। अभी तो ये जो है A3, A2, A1, A0 हमारा इनपुट है, वो कैसे फाइंड करेंगे? तो आपका माउस के कर्सर को लेके जाओ यहाँ पे, तो यहाँ पे इनपुट IB लिखा हुआ है मतलब वो B1 है, यहाँ पे इनपुट IA लिखा है मतलब A1 है, इनपुट A0 है, इनपुट B0 है, ये कैरी इन है, ऐसा लिखा हुआ है। तो मैं क्या करूंगा, मुझे क्या करना है, ये जो A3 है उसको जीरो देना है मतलब ग्राउंड से कनेक्ट कर दूंगा मैं, A2 है मतलब उसको ग्राउंड से कनेक्ट कर दूंगा, A1 को 1 से मतलब VCC से कनेक्ट कर दूंगा, पॉजिटिव जो पावर सप्लाई का वहां से,
एंड ए नॉट जो है वो जीरो है, मतलब ग्राउंड से कनेक्ट कर दूंगा। वैसे ही बी थ्री के सारे कनेक्शन करने हैं और फिर फाइनल आउटपुट हमें आएंगे, ठीक है, करके देखते हैं हम लोग। तो यहाँ पे ये क्या है, आई बी, आई बी मतलब बी वन, बी वन को क्या बोला है, वन बोला हुआ उन्होंने, तो वन मतलब पॉजिटिव, पॉजिटिव मतलब इसको यहां से लेने का डायरेक्टली और यहाँ पे इंसर्ट कर देने का। इसको हम लोग कलर जो है दूसरा कुछ ले लेंगे, बी वाले जितने भी है उसको एक कलर दे देते हैं हम लोग, सपोज पिंक दे देते हैं, ठीक है, बी वाले जितने पहले बी वाले सारे कनेक्शन कर लेते हैं हम लोग, इनपुट बी, इनपुट बी नॉट, बी नॉट क्या है, जीरो मजे ये, पिंक, इनपुट ये बी है, बी थ्री है, बी थ्री मतलब फिर से ग्राउंड है, बी थ्री ग्राउंड मतलब यहां से उठाने का, ये क्या हो गया, पिंक हो गया। देन इनपुट थ्री ए, ए वाला बाद में लेते हैं, पहले बी वाले कंप्लीट करते हैं, इनपुट टू ये भी ग्राउंड है, अभी ए वाले लेते हैं हम लोग, ए वन क्या है, वन है, इसको दूसरा कलर दे देंगे हम लोग, व्हाइट दे देते हैं, ए नॉट क्या है, A not is ground. A not is ground. Why A not zero? इसको व्हाइट दे देते कलर, ए थ्री क्या है, ए थ्री भी जीरो है, ये क्या है, बी है, ये क्या है, टू है, ए टू, ए टू इज ऑल्सो ग्राउंड, सो दिस इज ऑल कनेक्शंस आर मेड। Start simulation.
अभी देखो ये जो है ये हमारा डीसी पावर सप्लाई है, अगर कुछ गलती नहीं हुई है कनेक्शन ऐसे ही करने हैं सारे, सो हमें आउटपुट आना चाहिए, अगर कुछ गलती की है तो फिर देखते हैं हम लोग। स्टार्ट सिमुलेशन किया मैंने, देखो क्या किया मैंने, इनपुट क्या लिया हुआ है, 0 0 1 0, दो बिट लिए, दो लिए हुए, एक ए का सीरीज लिया एक बी का सीरीज लिया, तो ए का सीरीज भी ये है, तो ये टोटल क्या है, ये 0 0 1 0 क्या होता है, ये होता है 2, बी का लिया है 0 0 1 0 लिया हुआ है, ये क्या होता है 2, दोनों का सम क्या होना चाहिए 4, तो 4 को 4 बिट में कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, 0 1 0 0, ठीक है, तो ये हमारा S3 हो गया, ये S2 हो गया, S1 हो गया एंड S0 हो गया, बाद में C out क्या है, तो C out जनरेट ही नहीं हो रहा कुछ भी, जीरो है वो, कैरी जनरेट ही नहीं हो रहा है, तो आप देख सकते हो ये वाला ग्लो नहीं हुआ है, बाकी ये क्या है 0 1 0 0 4, ये भी ग्लो नहीं हुआ, खाली ये ग्लो हुआ है, बाकी सारे जीरो है, तो ये क्या इंडिकेट कर रहा है, ये इंडिकेट कर रहा है जीरो, ये वाला ग्लो हुआ इसलिए 1, और ये 0, ये 0 इंडिकेट कर रहा है, तो इस हिसाब से आपने जो इनपुट दिया हुआ है, क्या इनपुट दिया हुआ है, ये इनपुट, तो ये 2 है और ये इनपुट भी दिया है 2, तो 2 + 2 = 4 होता है, तो आपको 0 1 0 0 दिख रहा है, मतलब यू आर गेटिंग 4 एज एन आंसर, दैट मीन्स आवर आंसर इज करेक्ट, आर यू गेटिंग दिस, हेलो, यस सर What happened? नहीं समझ में आ रहा है? बोलो सर, वो बीच में थोड़ा सा कंफ्यूज हो गए, मैं उसके बाद समझा ही नहीं सर कुछ, बताता हूँ सिंपल लैंग्वेज में, बताता हूँ मैं आपको, देखो और सिंपल कर देता हूँ मैं आपको, क्या है, एक आईसी रहती है, आईसी का नाम होता है 7483. What is the working of this IC? तो ये इसके अंदर चार फुल एडर होते हैं, तो हर एक फुल एडर, तो इस हिसाब से ये क्या करेगा, इन चारों बिट का एडिशन इन चारों बिट के साथ करता है, मतलब ये क्या होते हैं आपके, B2, B3, तो इन चारों का एडिशन ये इन चारों के साथ करेगा, इनपुट कैरी जो लेगा इनिशियली वो क्या लेगा, वो कुछ नहीं रहता है, इनिशियली जीरो ही रहता है, तो सीन जो रहेगा उसको वो ग्राउंडेड रहेगा, ठीक है, बाद में S0, S1, S2, S3, ठीक है, तो ये चार आउटपुट जनरेट करेगा सम में, और एक फाइनली आपको सी आउट आएगा, तो अभी हम लोग चेक कैसे करेंगे कि ये क्या आ रहा है हमारा, तो मतलब इन सभी को एलईडी के फॉर्म में चेक करेंगे, मतलब यहाँ पे अगर जीरो है तो एलईडी ग्लो नहीं होगा, अगर यहाँ पे वन है तो एलईडी ग्लो होगा आउटपुट पे, तो ऐसे आउटपुट पे हमें 5 एलईडी चाहिए, 1 2 3 4 5, तो वो 5 एलईडी हमारे ये है, S0, S1, S2, S3, Cout, ठीक है, अभी इनपुट कैसे देना है हमें, तो इनपुट के लिए आप कुछ भी दे सकते हो, मैंने यहाँ पे क्या किया हुआ है अभी फिलहाल के लिए, यहाँ पे ये जीरो लिया हुआ है, ये वन लिया हुआ है, ये जीरो लिया हुआ है, ये जीरो लिया हुआ है, ये जीरो लिया हुआ है, ये वन लिया हुआ है, ये जीरो लिया हुआ है, ये वन जीरो लिया हुआ है,
तो इसका एंड इसका एडिशन करना है, करेगा और ये आउटपुट देगा. तो ये हमें मालूम है कि इसका जो इक्विवेलेंट क्या होता है, 0010 का इक्विवेलेंट 2 होता है और ये 0010 लिया हुआ, इसका इक्विवेलेंट क्या होता है 2. तो ये क्या करेगा, 7483 आईसी 2 प्लस 2 करके हमें 4 देगा. 4 देगा मतलब 0100 आउटपुट देगा, ठीक है. और कैरी जनरेट नहीं होगी तो यहाँ पे भी 0 रहेगा. मतलब ये 5 एलईडी में से खाली ये वाला एलईडी ही ग्लो होना चाहिए, खाली ये वाला एलईडी ही ग्लो होना चाहिए. क्यों? क्योंकि ये S0 है, ये S1 है, ये S2 है, S3 है और ये कैरी आउट है. तो सिमुलेट करके देखते हो ऐसा हो रहा है क्या. तो आप देख सकते हो खाली ये वाला एलईडी ग्लो हुआ, मतलब ये 0100 4 आंसर आ गया. और ये कैरी का जो है, कैरी वाला जो है वो तो कैरी जनरेट नहीं हुआ, इसलिए वो वहां पे कैरी 0 दिख रहा है. तो ये कैरी का 0 दिख रहा है अभी. अभी इसके अंदर दो क्वेश्चन आते हैं, अराइज होते हैं. पहला क्वेश्चन ये अराइज होता है कि जब हम लोग इस सॉफ्टवेयर में लेते हैं तो वी हैव टू चूज 74283, नॉट 7483, बिकॉज 7483 इज नॉट अवेलेबल. सो 74283 बोथ आर सेम, ठीक है. पहली चीज वो हो गई. तो आप जब इसको सर्च करोगे तो सर्च विद 74283. सेकेंड थिंग इज जो इनपुट सेट किए थे हम लोगों ने यहाँ पे, आप लोगों को बहुत सा कंफ्यूजन होगा इनपुट सेट करने में, वो इसलिए मैं वापस से बता रहा हूँ. तो यहाँ पे जो चार इनपुट थे हमारे पास, कौन से, ए नॉट, ए वन, ए टू, ए थ्री, वो कैसे सेट करने का. तो मैंने फिलहाल क्या सेट किया हुआ है, इसको 0010 सेट किया हुआ है, 0010 सेट किया हुआ है. मतलब क्या हो गया, ए थ्री जो है वो 0 A20 A11 A00. सो हमें क्या करना है, जब आप इसके पिन के ऊपर आप माउस का कर्सर लेके जाते हैं ना तो दिखाता है, वो शो करता है बटन कौन सा है, वो पिन कौन सा है. तो यहाँ पे अभी जो मैंने बटन रखा इसके ऊपर माउस रखा हुआ है, तो ये क्या शो कर रहा है, इनपुट 1B. इनपुट 1B का मतलब क्या हो गया कि ये B1 शो कर रहा है. B1 मतलब क्या हो गया हमारा, यहाँ पे और चार इनपुट है हमारे पास. सो B0, B1, B2, B3. ठीक है, तो ये B3, B2, B1, B0 हो गया. तो यहाँ पे जब मैं माउस लेके गया तो B1 1B दिखा रहा है, इनपुट 1B दिखा रहा है. मतलब कौन सा हो गया, ये यहाँ का बिट दिखा रहा है वो. तो मुझे ये क्या सेट करना है, मुझे ये सेट करना है 0010. तो B1 को, इनपुट B1 को मुझे 1 सेट करना है. 1 सेट करना है तो देखो मैंने क्या किया हुआ है. तो यहाँ पे इसको मैंने क्या किया हुआ है, ये इस लाइन का जो है, इस लाइन को मैंने यहाँ से लेके गया हुआ हूँ और यहाँ पे लेके गया, मतलब VCC किया हुआ है, मतलब 1 है, मतलब हाई कर दिया है इसको. आगे जाते हैं हम लोग, ये कौन सा पिन है, ये देखते हैं, ये आउटपुट बिट 0 है. आउटपुट बिट 0 मतलब S0. तो S0 को यहाँ पे कनेक्ट किया हुआ है मैं, इसमें से एक वायर लेके गया, ये वायर यहाँ से लेके गया मैं, ये यहां से और ये यहाँ पे S0 किया हुआ है. बाद में A0 है, A0 मतलब इनपुट 0A. A0 क्या है, 0 है हमारा. तो यहाँ पे क्या है, A0. तो ये यहाँ पे ग्राउंड कर दिया मैंने. इनपुट B0 मतलब ग्राउंड, तो इनपुट B0 को भी ग्राउंड कर दिया. B0 मतलब ये 0 है वो हमारा, ठीक है. कैरी इन इनिशियली मैंने बताया था आपको, कैरी इन जो रहेगा वो क्या रहेगा, कैरी इन ग्राउंड करना है हमें. तो क्या करना पड़ेगा इसको कैरी इन के लिए, ये देखो यहाँ से ये नीचे वाली लाइन, इसको मैंने ग्राउंड कर दिया, तो कैरी इन ग्राउंड हो गया. बाद में ये ग्राउंड है ये ऑलरेडी, तो इसको ग्राउंड कर देने का. इस वजह से आपने सारे के सारे सी आउट जो है वो यहाँ पे कनेक्ट करने के, सी आउट को यहाँ कनेक्ट करने का. आउटपुट बिट 3 मतलब यहाँ पर कनेक्ट करने का. ये इनपुट
3B मतलब B3 क्या आपका जीरो है? ये ग्राउंड है, आउटपुट बिट टू, बी टू क्या है जीरो है, तो जीरो, बाद में इनपुट टू ए, ग्राउंड ग्राउंड इनपुट टू बी मतलब ग्राउंड, तो उसको भी ग्राउंड कर दिया, ठीक है। इनपुट टू बी मतलब बी टू जीरो, ये पावर है, पावर मतलब इसको यहां से यहां पे ले लिया, तो इस वजह से इसको कनेक्शंस दिए। बाद में मेक श्योर कि ये जो पावर सप्लाई है वो रहना चाहिए, और उसको फिर यहां से पॉजिटिव और यहां से ग्राउंड कर देंगे। बाद में आप उसको सिमुलेट करो तो आपको ये आ गया। अभी एक काम करते हैं हम लोग, थोड़ा सा वैल्यू चेंज करते हैं, जस्ट चेंज द वैल्यू। क्या करेंगे, एक सेकेंड, 0100 एंड 0010, ये जो B वाली वैल्यू है, B3, B2, B0, B1, ये कांस्टेंट रखना है, पहले ऐसा था वैसे ही रख दिया हम लोगों ने, उसको चेंज नहीं किया, खाली इसको चेंज करना है, A3, A2, A1, A0। तो अगर आप देखोगे पहले वाले में क्या था, ये 0010 था, तो मतलब खाली हमारे ये दोनों बिट को ही चेंज करना है, बाकी ये लास्ट के दो बिट तो ग्राउंड ही रहेंगे। तो कैसे करेंगे हम लोग उसको, तो ये हमारा क्या है, ये हमारा इनपुट 3, इनपुट 2A एंड इनपुट 1A, कहां पे ये इनपुट 1A है हमारा, इनपुट 1A, तो यहां पे जो है इसको डिलीट कर देने का, देखो यहाँ पे इनपुट 1A है, 1A मतलब उसको ग्राउंड करना है, ये A1 है ना, ये जीरो है, अभी थ्री ए भी चेंज नहीं होगा, 2A चेंज होगा, 2A को ग्राउंड किया हुआ है, उसको VCC कर देंगे हम लोग, VCC कर देंगे, ठीक है। इतना चेंज किया, बाकी का एज इट इज रखा हम लोगों ने। अभी इसका आंसर क्या आना चाहिए बताओ मेरे को, व्हाट विल बी द आंसर? तो जीरो इसका सम करना है हमें, वी हैव टू डू द समेशन ऑफ दिस, सो जीरो प्लस जीरो, जीरो जीरो प्लस वन वन, जीरो वन वन जीरो, जीरो वन। कौन कौन सा एलईडी ग्लो होने चाहिए? ये दोनों एलईडी ग्लो होने चाहिए, क्योंकि ये चार जो आउटपुट है हमारे सम का आउटपुट है, तो ये दोनों एलईडी ग्लो होने चाहिए। तो चेक करेंगे ऐसा हो रहा है क्या, हो गया, यस और नो? यस सर। हेलो, कैरी वाला लेना है या फिनिश करना है? नहीं सर, सर एक डाउट था। हाँ हाँ सर, जब हम फिजिकली में लेते हैं, मतलब जब जी बोर्ड पे हम ये एक्सपेरिमेंट करेंगे इंस्टेड ऑफ सर्किट वर्स, तो सर्किट वर्स पे क्या कैसे रहता था वो, इनपुट चेंज करते आता था हमको, यहाँ पे भी हम चेंज करते, 1010 ऐसा बोल रहे हो ना? हाँ सर, जब इनपुट लेते हैं तो 1010, यहाँ पे सर्किट में वो कनेक्शन चेंज करना पड़ता है। हाँ, तो यहाँ पे भी पॉसिबल है, ये देखो, वो मैंने डायरेक्टली नहीं बताया, मैंने आपको ऐसा बताया,
पुश बटन है। यस सर। तो कल मैं ज्यादा देर नहीं लूंगा, मैं कल क्या करने वाला हूँ, आधे घंटे का प्रैक्टिकल लूंगा, उसमें मैं पुश बटन के थ्रू एक छोटा सा करके दिखाऊंगा मैं आपको। ओके। और उसके बाद उसमें आप 1010 कर सकते हो, बट उसको होल्ड कैसे करते हैं वो डाटा डाउन हो। और दूसरी चीज कल मैं जो लेने वाला हूँ वो आपको वापस से सर्किट वर्ड्स पे लेने वाला हूँ, कंपैरेटर का सर्किट इम्प्लीमेंट करना है आपको, वो मैं सर्किट डायग्राम दे दूंगा, आपको लाइव करना पड़ेगा। सर ये पुश बटन का अगर बता देते तो हम यही सबके सब पुश करो सिस्टम पे आने के लिए। ये है, ये पुश बटन है, इसके थ्रू हो सकता है। इशू क्या है बताता हूँ मैं आपको, ठीक है? बता देता हूँ मैं, अभी टाइम है मेरे पास, बता देता हूँ। ये समझाना अभी? यस सर। शेयर करना है, देखते हैं शेयर कैसे कर सकते हैं हम लोग। इनवाइट पीपल, यहाँ पे कुछ तो दिखा रहा है कॉपी ऑफ योर डिजाइन, मैं इसमें आपके चैट बॉक्स में पेस्ट कर रहा हूँ, ओपन करो कि ये यहाँ पे डायरेक्टली ये यही ओपन हो रहा है क्या, दूसरा कुछ ओपन हो रहा है? ओपन होगा सर वही, लेकिन पहले वो ईमेल आईडी वगैरह मांगता है रजिस्टर करने को। आपका लॉगिन आईडी क्रिएट कर लेना, बाद में ओपन कर लो इसको, ठीक है? हेलो। यस। आपका लॉगिन आईडी से आप क्रिएट करो उसको, पहले आपका अकाउंट है उसके बाद करना। मैं एक पुश बटन वाला बता देता हूँ आपको मैं, चलेगा? यस सर। हो गया सर, आ गया सर। बाइनरी एडर भी अगर हो जाता है तो 3 एक्सपेरिमेंट ऑलमोस्ट हो जाएंगे। मैंने आप लोग एक्सपेरिमेंट के लिस्ट भी बहुत टाइम हो गया देखे हुए, फिर से देखना पड़ेगा मेरे को। कंपैरेटर क्लास में हुआ नहीं है, बट कल एक बार मैं ले लूंगा, सर्किट वर्ड्स पे ले लूंगा, इजी जाएगा क्योंकि बाय यूजिंग गेट बोला हुआ है, या इसी के लिए ठीक है ये। देखो इसमें इशू क्या है बताता हूँ मैं आपको, ब्रेडबोर्ड है, एक एलईडी ग्लो करके दिखाऊं क्या इनिशियली? यस सर। बटन ले लेंगे, मेरे को 10:30 लगेंगे आज, मैं 9:45 बजे सो के उठा मैं आज। क्या तोड़ है? ये एनोड है,
लिखा थोड़ा मतलब प्रैक्टिकल चलो अभी ये एनोड एनोड जो होगा वो कहाँ पे जाएगा पॉजिटिव को एलईडी लिया एक पुश बटन लिया अगर कोई वायर ऐसे स्ट्रेच हो जाती है ना तो एस्केप बटन प्रेस कर लो निकल जाएगा वो यहां पे आ गया वीसीसी ये ले लेंगे ग्राउंड नीचे का ले लेंगे नेगेटिव देखो इस स्विच को समझना जरूरी है ऐसा है ये देखो इसको ये देखो ये ऐसा लगाया हुआ है इसको क्या किया हुआ है ये उन्होंने ऐसा लिया इसको मान चलो ये ग्राउंड है नीचे वाला और ऊपर वाला पॉजिटिव है ये देखो ग्राउंड यहाँ पर कनेक्ट किया हुआ है ये ग्राउंड लिया हुआ है और इस साइड का ये ग्राउंड हो गया और ये पॉजिटिव हो गया ये पॉजिटिव दे दिया बाद में ये ग्राउंड है ठीक है ऐसा करते हैं हम लोग ये क्या है ग्राउंड सर बटन तो वीसीसी को हेलो सर बटन तो वीसीसी को कनेक्ट करना पड़ेगा ना सर ग्राउंड को नहीं ना ग्राउंड वीसीसी दोनों लगता है ना नहीं सर वीसीसी को अगर वहां से कंट्रोल कर सकते हैं ना वन या जीरो लेने का इनपुट से ग्राउंड एज इट इज कनेक्ट करके फिर वीसीसी को बटन अगर ज्वाइन कर दिया तो हो जाएगा सर मतलब ये नीचे लेने का ऐसा हाँ सर ग्राउंड का सर्किट एज इट इज एलईडी को कैथोड में लगाएंगे फिर एनोड का जो है उसे पुश बटन से लेते हुए कुछ कर सकते ना जैसा मैंने किया नहीं मुझे मालूम नहीं पड़ रहा है ना ऐसा किया इसको
सर हेलो अरे सर अब दे ले दिनेश अरे सर्किट पण रॉंग दिनेश तू बोलला आणि सर गेले हा तू बोलला आणि सर गेलेत म्हटलं अबे सर गेलेत मीटिंग मधून लेफ्ट झाले येतील येतील काय प्रॉब्लेम नाही आपण क्लास मध्ये आहोत शांती शांती हाँ कोई तो कुछ बोल रहा था बताओ मेरे को क्या बोल रहा था हाँ आधीचा कोणता केला तरी बायनरी ऑर्डर ना जो मैंने एक्सपेरिमेंट लिया वो बोल रहे हो क्या हेलो हेलो बोलो ना हाँ सर सर इसके पहले जो हम लोग ने किया वो बाइनरी ऑर्डर था ना हाँ हेलो हाँ हेलो चैट में डाला है मैंने देखो हेलो चैट में डाला है आवाज आ रही है मेरी बाइनरी ऑर्डर तो वो हमको गूगल क्लासरूम पे अपलोड करना है क्या आप कल अभी करके रखो बाद में बोलता हूँ मैं एक साथ में अपलोड करूंगा तब करना क्योंकि मुझे लगता है आपको डाउट्स आने वाले हैं गूगल क्लासरूम में अपलोड करना है अभी आप तो इंप्लीमेंट तो करो पहले आवाज आ रही है मेरी यस सर हाँ तो अभी देखो ये जो मेरे को क्वेश्चन पूछ रहा था ना वो बताओ मेरे को कौन पूछ रहा था कि इसको क्या करेंगे बताओ मेरे को अभी हाँ यस सर जो पॉजिटिव है ना सर उसको पुश बटन अप्लाई करना पड़ेगा सॉरी पॉजिटिव नेगेटिव कैसे समझेगा आपको हाँ मतलब सर एनोड को किसका एनोड मतलब जब हम बाइनरी एडर को जब इनपुट देते हैं ना सर तो वो पॉजिटिव जो होता है उसको चेंज करते मतलब अगर वो पॉजिटिव है तो पॉजिटिव सप्लाई देना पड़ेगा अगर यहाँ पे अगर पॉजिटिव देना है तो बट स्विच ऑन रखेंगे और अगर नहीं देना तो ऑफ कर देंगे इसलिए यहाँ पे पॉजिटिव को देना पड़ेगा सर और नेगेटिव जो है वो कॉन्स्टेंट रखेंगे उसको हेलो सर हाँ बोलो ना आवाज आ रही है क्या मेरी हाँ सर अभी आ रही हाँ सर मैं बोल रहा था जो पुश बटन है ना उसको पॉजिटिव में सिर्फ अप्लाई कर दो कहाँ से ये मतलब सर कैथोड का जो है ना उसको रेजिस्टेंस से लेते हुए हाँ सर चलेगा बाद में एलईडी को एलईडी को उसके पॉजिटिव टर्मिनल को मतलब एनोड को पुश बटन से और कैथोड जो है उसको रेजिस्टेंस से लेते हुए नेगेटिव को कनेक्ट करना ये तो हो गया कनेक्शन कैथोड वाला ठीक है हाँ अभी इसको क्या करना है कहाँ कनेक्ट करना है इसको उसको पुश बटन को कनेक्ट करना सर पुश बटन के किसी भी टर्मिनल को कनेक्ट कर दो
यस सर, फिर बाकी कनेक्शन अगर हटा ले तो कोई बात नहीं, और ये नेगेटिव, हाँ सर, डन सर। नहीं सर, उसको नेगेटिव को नेगेटिव में ज्वाइन कर दो। हाँ, नेगेटिव को। ठीक है, यस सर, अभी करके देखते हैं एक बार। हाँ सर, अभी पुश बटन अप्लाई किया तो ग्लो हो जाएगा। मेरा पहले से करंट फ्लो हो रहा था, मतलब बाय डिफॉल्ट हाई जा रहा था। इसका भी एनोड और ये दोनों पॉजिटिव हो गया, पर ये इसको ग्राउंड नहीं मिला ना, पर नीचे वाले को सर ग्राउंड की कोई जरूरत नहीं, वो एज अ स्विच काम करेगा ना सर, पॉजिटिव देना है या नहीं, अगर नहीं दिया तो ऑलरेडी वो ग्राउंड हो जाएगा। ग्राउंड मतलब ऑलरेडी, हाँ खाली पॉजिटिव, मतलब अगर हमको वन देना है तो सिर्फ वो वन ही देगा, अगर नहीं देना है तो एज इट इज जीरो हो जाएगा सर, उसको ग्राउंड देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। काम करेंगे अभी, एक काम करेंगे। हाँ सर, नेतल रेठी राठी क्या नाम है, अभी खत्म होते टाइम में अटेंडेंस के लिए आई हो गया। हाँ, इसमें एक काम ऐसा करेंगे, ये एक स्विच लेते हैं हम लोग, ठीक है, इस एक स्विच को यहां से वीसीसी दिया और इनपुट बी जो है अगर हम पॉजिटिव टर्मिनल को एक साइड कनेक्ट कर दे तो नीचे से हम उसका आउटपुट ले सकते हैं सर, पुश बटन को। क्या बराबर है क्या? हाँ बराबर है सर, लेकिन अगर ऊपर कर देते हैं ना हम, जहाँ से कनेक्शन ले रहे पॉजिटिव का वहीं पे अप्लाई कर देते तो इजी जाता सर। हाँ यस सर, किधर देने का बीसीसी को? हाँ सर, लेकिन जब वहां से हम इनपुट ले रहे हैं ना तो पुश बटन से इनपुट लेंगे सर, नीचे से, ऊपर से नहीं। ऐसा? यस सर। हाँ सर, वो एक ही का हुआ ना, अगर दूसरे का लेना तो सेकंड बटन अप्लाई करना पड़ेगा, फिर जो हम ऑन करेंगे वही पॉजिटिव जाएगा। मान के चलते हैं मैंने B1 को अभी कुछ नहीं दिया है, तो हमारा इनपुट क्या था? ये दो LED ग्लो हो रहे थे हमारे बीच वाले, मैं रन करता हूँ उसको, वन करता हूँ, फिर देखते हैं क्या होता है। स्टार्ट किया, बाय डिफॉल्ट वन हो रहा है। वर्क नहीं कर रहा, आवाज़ नहीं लग रहा है। कभी कर सकते हैं सर, और एक LED ग्लो हुआ, अभी मैं इसको वन करता हूँ, दूसरा हो गया देखो, है ना? यस सर, क्योंकि वो दोनों टर्मिनल को पॉजिटिव जा रहा था सर, इसलिए वो पुश बटन वर्क नहीं कर, एक ही को इनपुट बाय डिफॉल्ट वन हो रहा था हमेशा कंटिन्यूस। हाँ यस सर, अभी देखो इसमें इशू क्या है मालूम है क्या? इस बटन का एक ही इशू है कि इस बटन को अगर हम लोग प्रेस करते हैं
वही वन रहता है, गिरते हैं तो फिर जीरो हो जाता है। एक बटन है तो ठीक है, हमारे पास एक माउस है, बट हमारे पास आठ बटन है, कैसे हम लोग एक बार ऑपरेट करेंगे? हमें ऐसा कुछ चाहिए जो कि कंटिन्यूस को प्रेस कर दिया तो वन रहेगा, ऐसा रहना चाहिए। हाँ सर, कांस्टेंट स्पीड चाहिए वो अभी ढूंढना पड़ेगा, इसमें आप लोग इसको इंप्लीमेंट करो, आप लोग भी ढूंढो। मैं भी ये स्लाइड स्विच का मैं सोच रहा हूँ, शायद से ये वर्क करेगा उसमें, लेकिन इसको ऑपरेट कैसे करने का आई डोंट नो। इसके मैं वर्क करता हूँ, आप भी वर्क करो, ढूंढो। कौन बोल, सौरभ गोगोई बोल रहा था क्या अभी तक मेरे साथ? कौन बात कर रहा था सर? स्लाइड स्विच में मेरे को पता है सर, मिडल वाला जो होता है ना सर, इनपुट होता है। हेलो, स्लाइड स्विच में? हाँ सर, स्लाइड स्विच में मिडल वाला जो होता है इनपुट होता है, और अगर हम जिस पर स्लाइड करते राइट या लेफ्ट, वो सर ग्लो होता है, मतलब वो पॉजिटिव हो जाता, तो मतलब वो ऑन हो जाता सर। अगर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। Somebody tell me the meaning of tinker. What do you mean by tinker? Sir, tinker, CAD wala tinker, sir. Tinker only, tinker. हाँ बताओ अभी सौरभ गोगोई, सौरभ गावित। यस सर, संदीप कॉमन है मतलब ग्राउंड जाएगा ऐसा? हाँ नहीं सर, उसको पॉजिटिव देंगे कॉमन वाले को। हाँ मिडल वाले को कॉमन को, या मोस्टली हम लोग ग्राउंड देते हैं। ठीक है, आप बोलते हो तो कर देता हूँ ऐसा। हाँ सर, पॉजिटिव कर दो उसको। और सर अगर वहां से हम जो ले रहे हैं इनपुट, मतलब जो एनोड है सर, एनोड को कौन से भी एक साइड में कनेक्ट कर देने का? तो फर्स्ट वाले को। हाँ फर्स्ट या लास्ट वाले को, किसी को भी चलेगा। हाँ कनेक्ट करने एनोड में, एलईडी के एनोड में। एलईडी के एनोड में, एनोड का है। हाँ वही सर। हेलो सर, दूसरा वाला। हेलो संदीप गावित, आवाज आ रही है? यस सर, यस सर, अभी आ रही है। हाँ सर, उसको कौन से भी एक साइड में कनेक्ट कर देने का, एनोड को। इसको एनोड को तो किया मैंने, तो ईसीसी भी लिया। ग्राउंड कहाँ पे जाएगा? ग्राउंड कहाँ पे देंगे इसको सर? ग्राउंड वो रजिस्टर को देंगे ना सर? यहाँ पे आ गया ना स्विच की बात। ग्राउंड तो रजिस्टर को देंगे ले। तो सर, स्क्रीन नहीं दिख रहे मेरे को। हाँ हेलो सर, स्क्रीन नहीं दिख रहे मेरे को। आप लॉग आउट हो गए थे? एक मिनट सर। आवाज आ रही है मेरी? हेलो दानिश। हाँ सर, आ रही है सर। सौरभ इज नॉट देयर सर? नहीं सर, वो लॉग आउट हो गया शायद।
सर संदीप था वो, सर संदीप गाबिट। मैं काम करता हूँ, मैं तब तक आपके अटेंडेंस अटेंडेंस दे देता हूँ। ओके सर। हेलो सर, अटेंडेंस लिंक भेज दिया मैंने। हाँ सर फिर से बेटा मैं लेट ज्वाइन हूँ, बताओ मेरे को ये वाला टर्मिनल कहाँ जाएगा? एक मिनट सर। एक काम करते हैं, इसको आप लोग भी करो, इसको करना होगा, मैं भी करता हूँ। हाँ सर अभी दिखाई सर। हाँ सर राइट है सर। हेलो, हाँ सर राइट है, अभी आप ऑन करेंगे तभी हो जाएगा सर। हाँ यस सर। स्लाइडर स्विच ही 8 स्लाइडर स्विच यूज करने पड़ेंगे हमें, हैं? हाँ सर, मतलब वो जिस साइड को जाता है ना सर, वहाँ पे ऑन हो जाता है, मतलब वन हो जाता है, और अदर साइड का ऑफ हो जाता है। ठीक है, तो हम लोग ये वाला स्विच यूज कर सकते हैं, स्लाइड स्विच। ठीक है, ये इम्प्लीमेंट करके भी देख सकते हैं हम लोग। ठीक है, आपको अभी डायरेक्ट कनेक्शन भी बता दिया है, इस स्विच के थ्रू भी ट्राई करो। कल हम लोग 2-bit कंपैरेटर ट्राई करते हैं एक बार इम्प्लीमेंट करने का, और उसके बाद मैं थोड़ा सा उसका फंक्शन बता दूंगा 2-bit कंपैरेटर का आपको। अब फिर हम लोग स्टार्ट करेंगे उसका एक्सपेरिमेंट सर्किट वर्ड्स पे। एक दो एक्सपेरिमेंट हम लोग इस प्लेटफॉर्म पे भी लेने वाले हैं, जो आईसी वाले हमारे एक्सपेरिमेंट है, वो जो लॉजिक गेट वाले हो डायरेक्टली हम लोग उस पर लेंगे सर्किट वर्ड्स पे। अभी मुझे बताओ इस प्लेटफॉर्म का नाम क्या है? टिंकर कैड। टिंकर कैड। थोड़ा बहुत जमेगा क्या आपको? यस सर।